हाय दोस्तों, आप सभी को गुड मॉर्निंग। एलिना भी बीमार हो गई है, रो रही है। नहीं रो, वो तो मार दिया, देखा। हाय दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? सबको गुड विश यू, सब बराबर होंगे। अभी बहुत दिन से वीडियो अपलोड नहीं किए हैं ताकि एनी भी बीमार है, एलिना, और मेरा भी तबीयत ख़राब हो गया और आयान का भी तबीयत ख़राब हो गया, इसीलिए वीडियो नहीं अपलोड कर रहे हैं। एलिना 3 दिन से तबीयत ख़राब है, तो इसीलिए हम लोग वीडियो नहीं बना पा रहे हैं। बहुत ज़्यादा ही ख़राब हो गया, आप लोग देख सकते हैं। पूरा एनी का पूरा आँख मुँह कान खुल गया है और इसको हॉस्पिटल ले गए। 3 दिन हो चुका है। अगर आज ठीक नहीं होता तो फिर उसके बाद में कल इसको दूसरे जगह हॉस्पिटल ले गएंगे, दवा चेंज कराना है। हाय दोस्तों, आप सभी को गुड मॉर्निंग। एलिना भी बीमार हो गई है, रो रही है। चलो ठीक है दोस्तों, लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और व्लॉग पे बने रहिएगा। अब देखते हैं आगे आयान क्या कर रहा है। आयान भी शायद पैर हाथ धोआ रहा होगा, उसको मालिश कर रहा है उसकी मम्मी। चलिए हम लोग व्लॉग पे बने रहते हैं और देखते हैं आगे। यार किधर जाएगी? नहीं जाएंगे उधर, उधर कादो है, पानी पूरा गिरा हुआ है। देखिए दोस्तों, एलिना बोल रही है रोड ऊपर चलो, उधर ब्रिज तरफ नहीं जाएंगे, रोड है और कादो भी कीचड़ कीचड़ है और बारिश भी हो रहा है। नहीं जाएंगे हम लोग, बाद में जाएंगे। हाँ, बाद में, अभी नहीं। ठीक हो गया तेरा तेल मालिश इतना जल्दी? हाँ हो गया, चलो ठीक है, मालिश कर लिया तो चलो, गर्म हो गया। चप्पल ऊपर पहन लो और जाके आराम करो। हाँ, एली भी आराम करेगा, जाके कर लो। आयन मालिश का हो चुका है, चलते हैं। कहाँ जा रहा है? नहीं जा, पानी उनी गिरा, मौसम पूरा खराब है, नहीं देख रहा है। चलो चलिए दोस्तों, रात हो चुका है, अब हम लोग सोते हैं। और एलिना को भी हम लोग दवा पिला दी है, देखिए अभी फिर पिला दी है। फिर अभी थोड़ा कुछ ठीक है, फिर कल सवेरे देखते हैं। और आयान को भी तबीयत ख़राब हो गया है और ये भी है। और आयान भी, चलो आयान सो जाना है। चलो ठीक है आयान। चलिए दोस्तों, हम लोग जा रहे हैं, एलिना को ले गए थे हॉस्पिटल और दिखा के अभी हम लोग जा रहे हैं। देख सकते हैं कौन सा चौक है, और ये आपका विवेकानंद चौक। और हम लोग जा रहे हैं, अरेनी का धरी है वो वाला आइसक्रीम का 5 रुपया। चलिए चलते हैं अब हम लोग घर। देखिए दोस्तों, बरसात के मौसम में हम लोग का कॉलोनी का नदी भी भर गया है, आप लोग देख सकते हैं। और इधर कपड़ा घाटा हुआ है, ये निका आयान का, और ये सब छोटा छोटा कपड़ा सब घटा हुआ। स्कूल ड्रेस भी है, आज आयान स्कूल भी नहीं गया। और एनी यहाँ पर है और मौसम बहुत ही ख़राब है। 1 हफ्ता से लगातार पानी ही गिर रहा ना, 1 हफ्ता से पानी ही गिर रहा है। और हम लोग अभी बीमार है सब कोई। आज थोड़ा धूप देगा कि नहीं पता नहीं, देखते हैं। चलिए, आज शनिवार हो गया है और एनी का भी तबीयत थोड़ा हल्का ठीक हुआ है और मेरा भी ठीक हो गया है, आयान का भी ठीक होने वाला है और इसके माँ का भी ठीक ही है। और देखते हैं, अब कल तक थोड़ा और अच्छा लगेगा। चलिए गुड नाइट, बाय। ब्लॉग पे बने रहिएगा और चैनल में नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो अब हम लोग सोते हैं, टाइम भी हो चुका है, 10 बज गया है। देख सकते हैं आप लोग घड़ी पे 10 बज रहा है। और चलिए अब सोते हैं। और सवेरे से ही पानी गिर रहा है, तो पानी बहुत ही गिर रहा है। और देखिए हम लोग का अल्वेस्टर भी कैसे हो गया है, आप लोग देख सकते हैं। हम लोग का अल्वेस्टर बहुत ख़राब हो चुका है, पानी भी टप टप चू रहा है। और चलिए एनी को थोड़ा बाहर घुमा देते हैं, सो जाएगी। उसका बाद में हम लोग फिर सोएंगे। इसको सुला देते हैं, नहीं तो इसको बिना घुमा के ही ऐसे ही नहीं सुला सकते, इसको घुमा लेते हैं और सुला देते हैं। आप लोग भी सो जाइए। गुड नाइट, बाय, टाटा। एनी टाटा कर दो, एनी टाटा, बाय, गुड नाइट। और लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। गुड नाइट।